गुड मॉर्निंग फ्रेंड लोग। 11:35 हो रहा है। वैसे मतलब घूम रहे थे। और आप कैसे हो? ये देखिए मेरी राधा रानी बैठी है और ये छोटू से लड्डू गोपाल। मेरी शादी हुई थी तब ये मेरे साथ आए थे। और राधा रानी जी को मैंने अभी 2 साल हुआ इनको वृंदावन से बुलाया है। मैं क्या बुलाऊंगी, इनका खुद ही मन था आने के लिए यहाँ पे। और ये दोनों जन का यहाँ पे सेवा होता है। देखिए उठ गया। 1 घंटे मुश्किल से 1 आधा घंटा ही सोता है। ये देख मम्मी बाती बना रही है भगवान का नवरात्रि के लिए। अभी से शुरू हो गई इनका इंतजाम। 9 दिन का व्रत रहती है ये। चलिए ऊपर भी काम चालू ही है। और बताइए आप सब कैसे हैं? मेरे ब्लॉग को प्लीज़ पूरा देखा करिए और लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट करना। मुझे आगे वीडियो बनाने के लिए मतलब बहुत अच्छा लगेगा। आप लोग सपोर्ट करेंगे तो मैं ऐसे वीडियो बनाऊँगी, अच्छा बनाऊँगी। पर आप सपोर्ट ज़रूर करना पहले। एक बात मैं और शेयर करना चाहती हूँ आपको। मुझे प्रेमानंद जी के वीडियो बहुत पसंद है। उनकी वजह से मेरे घर में बहुत कुछ चेंज हो गया है। और जब से लड्डू गोपाल राधा रानी ये सब आए हैं, मैं सबकी पूजा करती हूँ। पर लड्डू गोपाल को तो मैं अपने घर से शादी में साथ में लेके आई थी। पर मैं जितना मतलब कुछ भी दुख होता, कुछ भी मतलब तकलीफ़ होती है, तो मैं सबसे पहले विंध्यवासिनी मैया को मतलब मनाती हूँ। उनको ही मतलब मैं सबकी पूजा करती हूँ, लड्डू गोपाल राधा रानी की। पर मतलब दिल से अगर कभी तकलीफ़ है, दुख है, मतलब कुछ भी है, तो सबसे पहले विंध्यवासिनी मैया का नाम आता है। हे माँ, मतलब ऐसा कुछ। और मैं कभी भी कुछ भी उनसे मांगी हूँ तो मतलब देरी ही सही, मतलब वो पूरा होता ही है। बहुत बहुत कृपा शायद है उनकी मेरे ऊपर। और मैं उनको बहुत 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 मानती हूँ। और तो आप देखे जो ये दरवाज़ा में लगा है, रामायण हुआ था हमारे घर में, तो मैं बोली थी इनसे कि एक विंध्यवासिनी मैया का बड़ी सी फ़ोटो बनवाने के लिए, तो ये बनवा के लेके आए थे। मैं बहुत खुश हुई थी, बहुत ज़्यादा। चलो ठीक है, बाय बाय। ब्लॉग काफ़ी बड़ा होते जा रहा है। और जय विंध्यवासिनी मैया। आप लोग प्लीज़ मेरी सपोर्ट करना और ताकि मैं अच्छी वीडियो बना।